दोस्तों मैं ये 2 चिड़िया लाया था, एक पेयर 500 का, लेकिन मुझे इनको रखे हुए 1 हफ्ता हो गया, तो मैं इनको रख नहीं पा रहा हूँ। बड़ा अजीब सा लग रहा है कि भाई कैद में क्यों रखना, क्योंकि जब भी मैं पक्षी खरीद के लाऊंगा वो महीने के लास्ट वीक में लाऊंगा और 1 तारीख को उनको आज़ाद कर दूंगा। तो एक इसके पास है, एक मेरे पास है, तो हम इनको छोड़ रहे हैं यहीं। शिमला में हूँ मैं इस वक्त।